गाइस वेलकम बैक टू द चैनल। तो आज हम जा रहे हैं बर्न यार्ड। ये है सैनिक फार्म्स में साकेत की तरफ, और ये हमने बहुत मज़ा किया। यहाँ बहुत सारे एनिमल्स हैं, कार्ड्स हैं, बहुत ज़्यादा हमने इन्जॉय किया। काफ़ी सारे यहाँ पर झूले भी हैं और ज़्यादा बड़ा नहीं है, बट बच्चों के लिए बहुत आइडियल है। फार्म एनिमल्स अगर आपको पसंद है तो आप ज़रूर जाइए। अनिक ने बहुत इन्जॉय किया। हम चिल्ड्रन डे पे गए थे और यहाँ पे हमने काफ़ी मज़ा किया। ज़्यादा देर का नहीं है, आप यहाँ पे अपने 2-4 घंटे इन्वेस्ट कर सकते हैं, बट ये इवेंट्स करते रहते हैं। उन डेज़ में जाएंगे तो आपको और मज़ा आएगा। होप यू लाइक दिस वीडियो, सो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। बाय, थैंक यू।